सी क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स, अब हम लोग आज क्रॉस प्रोडक्ट पढ़े हैं, क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स। क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स, सी let's say there are two vectors. Let's say I'm taking there are two vectors. Let's say A and B. Okay. So let's say this is vector A and here it is. This is A and here it is B. Okay. This is A and B. Okay, this is A, here it is B. Angle between them is theta. So how to multiply these two vectors? Let's see here. A cross B. I am using cross product. Or isko vector product bhi bolte hain. Vector product. Why? Because answer is a vector. Okay. So A cross B. Magnitude of A, magnitude of B, हमने डॉट में क्या मिलता था, कॉस, इसमें साइन आता, साइन थीटा, थीटा इज द एंगल बिटवीन ए एंड बी, ओके, बट व्हाट अबाउट डायरेक्शन, ठीक है, ये मैग्नीट, दिस इज मैग्नीट्यूड पार्ट बेटा, दिस इज मैग्नीट्यूड पार्ट बट वॉट अबाउट डायरेक्शन, डायरेक्शन का हम लोग क्या करेंगे, जस्ट सी द डायरेक्शन पार्ट, लेट्स से दिस इज इट्स अ प्लेन, दिस इज इट्स अ प्लेन आई एम टेकिंग हियर, लेट्स से let's say it's a plane. So what about direction? So direction kya hoga? Direction is plane se perpendicular hoga here. Direction will be here. This is A cross B. Aap kahenge sir ye kaise ho raha hai direction? A cross B. Okay. So yeah, dekho, just a minute. हाँ, A क्रॉस B मैं थोड़ा सा डिफरेंट वे में बनाने की कोशिश कर, समझे जाओ, लेट्स से दिस इज वेक्टर A, दिस इज वेक्टर A, हियर अनदर वेक्टर B, दिस इज A एंड दिस इज B. So what about the answer? What is the direction of this answer? Is A cross B is AB sine theta, and direction will be here. It is perpendicular to plane. This is A cross B. So जो A cross B है ना, वो A के भी perpendicular होगा और B के भी perpendicular होगा. It is perpendicular to plane. And what is theta? Theta is the angle from A to B. This direction is given by right hand thumb rule. You see, its direction is given by a right hand thumb rule. Like this way, right hand thumb rule. Like this way. See here. So you can say this is A. Here it is B, and whatever direction, so direction just here, direction is along the thumb, that is A cross B. Can you imagine the direction where it is A cross B? Magnitude part is this one,
बट व्हाट अबाउट डायरेक्शन? तो डायरेक्शन हम लोग बोलते हैं एन कैप, जैसे एन विल बी हियर, एन कैप. व्हाट इज एन कैप? एन कैप इज अ डायरेक्शन, इट्स अ डायरेक्शन. व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ एन कैप? एन कैप इज व्हाट? एन कैप इज अ, यू, मैंने आपको बताया था एन के, यस यस आर्या, why you raise hand? Okay, n cap is what? It's a unit vector. It's a unit vector. Means, इसकी value क्या होगी? 1. So what is the use of this unit vector? The n cap indicating direction of a cross b. So n cap is perpendicular to plane. Direction, n cap direction. Perpendicular to plane containing vector A and vector B. It is perpendicular to plane containing vector A and vector B. तो direction बता रहा है. Unit vector किसका use कर? Direction of A cross B. इसका मतलब वो क्या बता रहा है? Direction of A cross B. A cross B को direction बता रहा है. A cross B किधर होता है? Perpendicular to plane. Containing vector A and vector B. Just here. ये जो curl finger क्या indicate करेगा? ये curl finger indicate करेगा this one, angle theta, sense of rotation. अच्छा, suppose कर लो अगर ये ऐसे नहीं होता, इस तरह से होता तो फिर क्या करते हम लोग? Wait, just here. ये देखो जरा. Let's say here. अगर ये suppose कर लो कि ये क्लॉकवाइज नहीं, एंटी क्लॉकवाइज नहीं होता, ये क्लॉकवाइज होता, देन लुक हियर, लेट्स से दिस इज ए एंड दिस इज बी, लेट्स से हियर अगेन दिस इज ए एंड हियर इट इज बी, दिस टाइम इट इज इन दिस डायरेक्शन, सो अगेन इट इज परपेंडिकुलर टू प्लेन. Again, it is perpendicular to plane. This is B cross A. It is perpendicular to B as well as perpendicular to A at right angle. Again, direction given by right hand thumb rule. Right hand thumb rule. Right hand thumb rule like this way. So look here again, I am saying, let's say this is A and here it is B, and direction is from A, B to A, that is clockwise. So iska jo direction hoga wo kidhar hoga? That is along the thumb. Iska jo direction hoga beta kidhar hoga? That is along the thumb. इसका जो डायरेक्शन होगा दैट इज अलोंग द थंब. ये बात क्लियर हुआ सबको? बॉयज एंड गर्ल्स एवरीबॉडी क्लियर? यस सर. नॉट प्रॉपरली. ठीक है, दिस इज फ्रॉम इट. आर नाउ यू कैन एबल टू गेट इट? समझ में आ गया ना आपको डायरेक्शन क्या है? कॉपी ऑन दिस वन, कॉपी इट. Now this is B cross A. It is perpendicular to plane. A magnitude is value of A, value of B, sine theta. It's a cross product of two vectors.
answer. Once you complete, inform me, so I will proceed. Done, sir. Okay. See, इसको स्क्रू रूल से भी बता सकते हैं. स्क्रू मतलब ऐसे समझ लो जैसे मान लो स्क्रू है. सी है. जैसे मान लो सपोज कहूं ये ए है और ये बी है. तुम ए से बी की तरफ जा रहे हो. ए से बी की तरफ मतलब स्क्रू को इस तरह से घुमा रहे हो. स्क्रू किधर जाएगा? ऊपर जाएगा ना. इट विल गो अपवर्ड. ए क्रॉस बी विल कम दिस साइड. समझ में आया ना? आप समझिए आ गया शायद. और स्क्रू को अगर इस तरह से कर रहे हैं हम लोग ए क्रॉस बी इन दिस डायरेक्शन फ्रॉम बी टू ए बी टू ए तो उसका डायरेक्शन किधर होगा? फिर वो डाउनवर्ड होगा. दैट इज बी क्रॉस आरगुडी मैम सिंह. तो आई होप एवरीबडी अंडरस्टूड व्हाट इज ए क्रॉस बी एंड बी क्रॉस ए. तो इसका मतलब ये है ना, अगर किसी गलती ने बच्चे ने ए क्रॉस बी की जगह बी क्रॉस ए कर दिया तो क्या फर्क आएगा? साइन का फर्क आ जाएगा. अपवर्ड इज कंसिडर एज पॉजिटिव एंड डाउनवर्ड इज कंसिडर एज नेगेटिव. इसका मतलब किसी ने अगर ए क्रॉस बी की जगह बी क्रॉस ए कर दिया, लेट्स से आई एम एक्सप्लेनिंग इट. ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए सेम नहीं है. आई एम रिपीटिंग, ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए सेम नहीं है. वैल्यू वाइज दे आर सेम. नाउ मैग्नीट्यूड इज सेम. अगर मैग्नीट्यूड देखेंगे तो ए क्रॉस बी और B क्रॉस A का मैग्नीट्यूड वाइज दे आर इक्वल. दैट इज इक्वल टू वैल्यू ऑफ A वैल्यू ऑफ B साइन थीटा. बट एक्चुअली दे आर नॉट इक्वल बेसिकली. लेकिन इक्वल नहीं है. अगर डायरेक्शन वाइज देखेंगे तो दे आर नॉट इक्वल. रिगार्डिंग द डायरेक्शन दे आर नॉट इक्वल. दैट इज A क्रॉस B इज नॉट इक्वल टू B क्रॉस A. डायरेक्शन वाइज इक्वल क्यों नहीं है? क्योंकि जैसे ये अगर मैं जस्ट वेट अगर मैं इसको जैसे ये अगर मैं इस तरह से लेता हूं लुक ये तो सी अगर ए क्रॉस बी करता हूं ना ए क्रॉस बी जो डायरेक्शन ऊपर की तरफ होता है दिस इज ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए करूंगा तो नीचे की तरफ आएगा तो आर द सेम. क्या डायरेक्शन दोनों का सेम है? एक नॉर्थ है दूसरा साउथ है तो सेम तो नहीं है. तो इसको अगर हम प्लस लेते हैं तो ये फिर माइनस आता है इसलिए वो सेम नहीं हो पाता है. दोनों के बिटवीन जो एंगल है ना वो कितना बनता है? 180 डिग्री मतलब पाई. एक ऊपर होता है तो नीचे होता है 180 डिग्री एंगल बनता है. तो डायरेक्शन वाइज दे आर नॉट इक्वल. मैग्नीट्यूड वाइज दे आर इक्वल. बट एक को प्लस लेंगे तो दूसरे को माइनस लेना. मतलब अगर एक बच्चे ने ए क्रॉस बी किया दूसरे ने बी क्रॉस ए कर दिया तो एक का आंसर प्लस में आएगा दूसरे का आंसर माइनस में आएगा. इज इट क्लियर? Now, come to the properties. आपको डायरेक्शन समझ में आया एवरी वन बॉयज एंड गर्ल्स? Everybody got a direction? बोलिए बॉयज एंड गर्ल्स, हैव यू अंडरस्टूड दिस or नॉट?
अब इसकी देखते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ वेक्टर प्रोडक्ट। तो वंस यू कंप्लीट तो इन्फॉर्म मी, सो आई विल प्रोसीड वन बाय वन। जैसे हमने उसमें प्रॉपर्टी डिस्कस किया था, इसमें भी डिस्कस करेंगे। देन डू नॉट ओबे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, डू नॉट ओबे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। That is मतलब A क्रॉस B is not equal to B क्रॉस A। एक ईस्ट होगा तो दूसरा वेस्ट होगा, एक नॉर्थ होगा तो दूसरा साउथ होगा, तो सेम नहीं होता। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, A क्रॉस B प्लस C, ओपन द ब्रैकेट, ओपन दिस फर्स्ट टू प्रॉपर्टी, तो मैं एक्सप्लेन करता हूं। Vector multiplied by itself and the A cross A mod of A mod of A sine angle क्या लेंगे हम लोग? अगर दोनों वेक्टर सेम है, दे आर द सेम वेक्टर, तो एंगल कितना बनेगा? जीरो डिग्री। एंड साइन जीरो डिग्री इज जीरो, साइन जीरो डिग्री इज जीरो। इसका मतलब ए क्रॉस ए विल बी जीरो। तो अगर कोई भी वेक्टर उसी से मल्टीप्लाई हो रहा है ना, क्रॉस प्रोडक्ट है, तो इट विल कम जीरो। Yes. See, I'm taking I, J, K.
That is I J K. See here. This one is X. This is Y. And here it is Z. This is I cap. This is I cap. This is J cap. Here it is K cap. I is perpendicular to J, J is perpendicular to K, and they are also perpendicular to each other. All three are mutually perpendicular to each other. It is known to you, I cap, J cap, they indicating direction of X axis, Y axis, Z axis. So that is K cap. Inki value kya aati hai? That is one. They are unit vectors. लेकिन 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 इसका अगर मल्टीप्लाई करेंगे देन व्हाट विल हैपन. सी अब आई क्रॉस आर, तो इसकी वैल्यू क्या होगी? दैट आई क्रॉस आर, आई की वैल्यू वन वन साइन. एंगल कितना बनेगा आई और आई के बिटवीन? एंगल कितना बनेगा बॉयज एंड गर्ल्स? आई एंड आई एंगल कितना बनेगा? जीरो. जीरो बनेगा. दोनों एक्स हैं, मतलब आपके यहां जीरो क्यों बनेगा? अरे ये भी एक्स डायरेक्शन, एंड दिस इज आल्सो एक्स डायरेक्शन. ठीक है. सो कहने का मतलब अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा एक्स और एक्स होते बिकम जीरो. साइन जीरो डिग्री जीरो, मतलब वन इंटू जीरो, दैट इज इक्वल टू जीरो. Similarly, J cross J, 1 into 1, both are y axis and 0. That is 1, 1, 0, that is equal to 0. K cross K, that is 1, 1, sin, nahi, K cross K. That is sine 0 degree is equal to 0, so the 1, 1, 0, that is equal to 0. Pop on this one, I, J, K. हो गया डन सर. समझ में आया ना? आई क्रॉस आई. बाकी लोगों का मल्टीप्लीकेशन कैसे हो? तो साइक्लिक रूल, साइक्लिक रूल, वेरी इंपॉर्टेंट. रिमेंबर here, huh.
साइक्लिक ग्रुप. लेट्स सी, अगर मैं इधर लेता हूं आई जे के सी एम, अगर मैं इधर लेता हूं दैट इज आई जे ईयर के, आई जे के मैं लेता हूं, जस्ट इट आई जे के. सो आपको कंप्लीट सर्कल करना पड़ेगा. कैसे कंप्लीट सर्कल करना पड़ेगा? लुक हियर, अगर आप इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो हम लोग प्लस लेंगे. कैसे? आई क्रॉस जे पूरा हो गया, आई क्रॉस जे इज इक्वल टू के, पूरा सर्कल घुमाना है. ठीक है, इस डायरेक्शन में जाएंगे तो हम लोग प्लस लेंगे बेटा, इस डायरेक्शन में जाएंगे तो वी विल टेक प्लस इज इक्वल टू के. मतलब कहने का क्या है कि दिस इज एक्स डायरेक्शन, एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, तो आंसर किधर जा रहा है? जेड एक्सिस. मतलब एक्स वाई जेड, अगर एक्स वाई के कंपोनेंट्स मतलब वेक्टर्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो आंसर जेड में चला जाएगा, जेड में आ जाता है. ठीक है, इसी तरह से J क्रॉस K, मतलब J क्रॉस K इज इक्वल टू R, तो K क्रॉस I इज इक्वल टू J. ठीक है, जैसे ये समझ में आया. अच्छा, एंटी क्लॉक वाइज जा रहे हैं तो प्लस है, लेकिन अगर क्लॉक वाइज जा रहे हैं तो माइनस देना. नो सी यू, अगर इस डायरेक्शन में जा रहे हैं ना तो हम लोग माइनस में. We will go in this direction, that is considered as minus. हम लोग माइनस है. कैसे? अब हम लिखते हैं, अगर I cross K करेंगे, I cross K that is equal to minus, नहीं I cross I है, I क्रॉस K इज इक्वल टू माइनस जे. कहने का मतलब है कि x एक्सिस और मतलब x एक्सिस और x एक्सिस इंटू z एक्सिस इज इक्वल टू माइनस y एक्सिस. ठीक है, तो ऐसे ही हो जाएगा, दैट इज K क्रॉस J is equal to I, J cross I is equal to K minus. तो ये याद रखना, ये रूल समझ में आया कॉमन मिस रूल.
Done, sir. Okay, now. So, I hope everyone understood this cyclic rule. मतलब 3D में जाता है बेटा मल्टीप्लीकेशन. अगर x और y एक्सिस की कंपोनेंट को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर z की तरफ चला जाए. x और z की तरफ मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर माइनस y एक्सिस में चला जाए. तो एक्चुअली 3D है. जैसे हमने फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल पढ़ा था ना, वो एक्चुअली क्रॉस प्रोडक्ट था. इज इट क्लियर? ओके, नाउ वन मोर थिंग. सी हियर. अच्छा, अगर ये पॉइंट नंबर, दिस इज पॉइंट नंबर 5. ओके, let's say a is given x coordinate I cap plus y coordinate j cap plus z coordinate k cap and there's another vector b x coordinate I cap plus y coordinate j cap plus z coordinate k cap. Angle is not given to you and you want to multiply this. You want A cross B. So A cross B कैसे होगा? ध्यान सुनो, आपको डिटर्मिनेंट बनाना पड़ेगा. ध्यान सुनो, जस्ट सी द, जस्ट वेट एक सेकेंड बेटा, रुको जाओ. सपोज यू वॉन्ट टू डू A cross B. मैंने आपको डिटर्मिनेंट सिखाया था लास्ट लेक्चर. तो A cross B क्या होगा? लुक हियर, यहां पे हम डिटर्मिनेंट बनाएंगे 3 × 3 का. फर्स्ट कॉलम में लिखेंगे आई जे के, फर्स्ट रो में लिखेंगे आई जे के, नॉट कॉलम, रो, आई जे के. उसके बाद अगर ए क्रॉस बी करना है तो ए के कोऑर्डिनेट्स लिखना, देन बी के कोऑर्डिनेट्स. लेकिन अगर कोई बच्चा बी क्रॉस ए कर रहा है तो देन फर्स्ट बी कोऑर्डिनेट, देन ए कोऑर्डिनेट. तो हियर आई एम डूइंग ए क्रॉस बी. तो आई विल टेक द ए कोऑर्डिनेट फर्स्ट, एक्स कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट, z coordinate, then b coordinate, that is x, y, z. और मैं इसको ओपन करना शायद आपको बताया था कैसे करते थे. पहले फर्स्ट कॉलम में लिखेंगे i cap और मैंने बताया था कि फर्स्ट कॉलम में इसको हाइड कर लेंगे. तो दिस माइनस दिस, तो ए वाई बी जेड माइनस ए जेड बी वाई. ठीक है, देन अगेन अब मैं जे लिखूंगा, जे लेकिन प्लस नहीं रहेगा, माइनस जे. तो माइनस जे लिखूंगा, इसको हाइड कर दूंगा. नाउ दिस क्रॉस मल्टीप्लाई ए एक्स बी जेड माइनस ए जेड बी एक्स. ओके, देन अगेन अब हम जे लिख के लिखेंगे प्लस के, इसको हाइड कर देंगे. तो क्या होगा? क्रॉस मल्टीप्लाई दिस, दैट इज ए एक्स बी वाई माइनस ए वाई बी एक्स. आपको याद है, शायद मैंने बताया था आप लोगों को बेसिक मैथ्स में, बताया था डिटर्मिनेंट कैसे ओपन करते हैं. कैन यू मेमोराइज? वैसे समझ में आया जो लोग नहीं प्रेजेंट थे वहां पर? समझा कि अच्छा ठीक है, प्रॉब्लम करके बताए. कॉम्प्रेन दिस फॉर्मूला फर्स्ट. और लिंक जा रहा है ज्वाइन विद द सेम लिंक अगेन. हाँ, जस्ट कॉपी.